वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हेल्प मीट में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप इंस्टाग्राम यूज करते हैं और इंस्टाग्राम पर स्टोरी मेंशन करते हैं और वहां पर आप कोई भी साउंड म्यूजिक ऐड करते हैं लेकिन साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, तो इंस्टाग्राम पर साउंड की प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। इंस्टाग्राम स्टोरी पर साउंड की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए अपने मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर पर जाएंगे, सर्च बार में टाइप करेंगे इंस्टाग्राम और ये रहा इंस्टाग्राम का ऑफिशियल ऐप। आपको अपने इंस्टाग्राम ऐप को अपडेट में क्लिक करके अपडेट करना है। अपडेट करने से बहुत सारे लेटेस्ट फीचर और बहुत सारे एरर सॉल्व हो जाते हैं। जैसे ही आपका इंस्टाग्राम ऐप अपडेट हो जाता है, इंस्टाग्राम अपडेट होने के बाद अपने फ़ोन को रिस्टार्ट करेंगे, इंस्टाग्राम ओपन करेंगे, स्टोरी पर साउंड ऐड करेंगे, आपका साउंड ऐड हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।